हेलो भाई लोगों, तो कैसे हो आप लोग। आई होप कि एकदम मस्त होंगे। भाई लोगों, आज के इस वीडियो में आपको एक नॉर्मल से दिखने वाली वायर कार को हम वायरलेस कार में बदल कर दिखाएंगे। इसे बदलना बहुत ही ज़्यादा इजी होगा भाई लोगों। आप इसे घर पे बहुत ही आसानी से बदल सकते हैं। तो इसलिए भाई लोगों, वीडियो को शुरू से लास्ट तक पूरा देखना बिना स्किप किए, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है। तो चलिए भाई लोगों, बिना देरी के स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को।